जा रहे हैं हम ट्रेन के साथ और आप देख रहे हैं जरूरी ट्रिप्स। देखिए आज मैंने अरेंज किया है 5,000 रुपीज़ का, वहाँ तक का पहुँचेंगे। वहाँ पहले ट्रेन पहुँचती है या पहले हम पहुँचते हैं, ये ट्रेन से हम जीतते हुए। सुपर फास्ट ट्रेन है ये। मैच टाई हो गई है भाई साहब, मैच टाई हो गई है।